टनल के बाद जब हम आए जन्नत, यहाँ जन्नत के नज़ारे बहुत ही सुंदर, बहुत ही ब्यूटीफुल, आई लाइक दैट प्लेस। हम आ गए जन्नत, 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 जहाँ जन्नत मैंने पहली बार जन्नत का नज़ारा दे देखा है जीवन में। मैं पहली बार यहाँ पे आया हूँ जीवन में। मैं चाहता हूँ कि मेरा सब कुछ यही है। चला सही तो पहला के साथ चल बंद कर देना वेस्ट का चलना आगे वो वहाँ से नहीं करते ऐसे पीछे को ये है वही जन्नत। उधर जा चंद्रमा को धक्का तो पैर जमा लो बस।